यदि आप कफ कोल्ड लगातार आती हुई खांसी से परेशान हैं, आपने बहुत से कफ सिरप ट्राई कर ली, बहुत सी दवाएं ट्राई कर ली, एंटीबायोटिक खा लिया, लेकिन आपको कोई भी असर नहीं हुआ है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट हो सकता है। क्योंकि इस वीडियो में हम एक ऐसी होम्योपैथिक सिरप की बात करेंगे जिसको अगर आप लेते हैं तो आपके जो सर्दी खांसी जुकाम या कफ की प्रॉब्लम है, सूखा कफ हो मीन्स अगर आपको सूखी खांसी आ रही हो या बलगम वाली खांसी आ रही है, दोनों के लिए ही बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव सिरप है। तो आप यदि जानना चाहते हैं कि ये कौन सा होम्योपैथिक सिरप है जिसको लेने से आपकी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी, तो मेरे इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अगर मेरे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस चैनल में हम हेल्थ से रिलेटेड वीडियो डालते रहते हैं, जिसको अगर आप देख लेते हैं, इसकी कुछ टिप्स फॉलो कर लेते हैं, तो अपने आप को हेल्दी एंड फिट रख सकते हैं। तो आइए जानते हैं कि वो कौन सा ऐसा होम्योपैथिक सिरप है जो आपको आपकी प्रॉब्लम से निजात दिला सकता है। उस सिरप का नाम है स्टोडल सिरप। हम इसे स्टोबल सिरप भी कहते हैं और स्टोडल सिरप दोनों ही कहते हैं। तो स्टोबल सिरप जो होता है ये बहुत इफ़ेक्टिव माना जाता है। हम इसे बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं, और जो प्रेग्नेंट लेडी होती हैं उन्हें भी दे सकते हैं। ये जो सिरप है ये होम्योपैथिक मेडिसिन के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है। इसके अंदर जेस्टीशिया, पल्सेटिला, एपिकॉक, रोमेक्स जैसी होम्योपैथिक मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है जो कि हमें कफ से निजात दिलाता है। आपने बहुत से कफ सिरप ट्राई किए होंगे, और एक चीज़ क्या आपने ऑब्जर्व किया है कि जब आप कफ सिरप पीते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है। ऐसा इसलिए क्योंकि उसमें आपको रिलीफ दिलाने के लिए कुछ नींद की मेडिसिन का कॉम्बिनेशन मिलाया जाता है। इसलिए आपने ज़रूर ऑब्जर्व किया होगा कि जो कफ सिरप होते हैं मार्केट में आपको मिलते हैं, ये बच्चों के अलग होते हैं, बड़ों के अलग होते हैं, और जो प्रेग्नेंट वुमेन हैं उनके अलग होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जो नींद का दवाएं मिलाई जाती हैं, हल्की ज़्यादा नहीं मिलाया जाता, हल्की रिलीफ के लिए, तो हम बच्चों को उतना नहीं दे सकते जितना बड़ों को देते हैं। इसलिए ये हमारे लिए हार्मफुल भी होती है, कुछ नशा भी करती हैं कफ सिरप। लेकिन अगर आप हमारी होम्योपैथिक की स्टोबल कफ सिरप लेते हैं तो ये एक तो नेचुरल दवाओं से मिलके बनी है, जैसा अभी हमने बताया। सेकंड, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये दवा आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं, और जो प्रेग्नेंट लेडी हैं उन्हें भी दे सकते हैं। फीड कराने वाली जो महिलाएं होती हैं आप उन्हें भी दे सकते हैं। कोई भी इस दवा के साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये हमारी इन दवाओं में कोई भी नींद की दवाएं नहीं मिलाई जाती हैं। ये दवाएं आपको बहुत जल्दी रिलीफ दिलाती हैं। एक बात का आपको ध्यान रखना होगा कि अगर आप स्टोडल सिरप ले रहे हैं तो आपको कोई भी ऐसी सुगंध वाली चीज़ें नहीं खानी हैं, क्योंकि ये दवा के जो इफ़ेक्ट है उसको कम कर देता है। जैसे कच्चा लहसुन, कच्चा प्याज, या जिसमें भी बहुत तेज स्मेल आती है, लौंग, इलायची, इन चीज़ों को आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। स्मोकिंग, अल्कोहल, इन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है, तब आपको दवा 100% आपके शरीर पे वर्क करेगी। आप इस दवा को 5 से 6 दिन ले लीजिए, आपकी पुरानी लगातार जो चल रही खांसी उससे आपको रिलीफ मिल जाएगा। अगर आपको बच्चों को प्रॉब्लम है आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं। आपको अगर प्रॉब्लम है तो आप इसे 1.5 चम्मच दिन में 3 से 4 बार ले लीजिए, जब तक आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है। जैसे ही खांसी कम हो जाएगी मीन्स 3 से 4 दिन बाद आप इसे सुबह शाम 2 बार कर दीजिए। बच्चों को प्रॉब्लम है तो आप इन्हें 1 चम्मच आप बच्चों को दे दीजिए। बड़े बुजुर्गों को प्रॉब्लम है तो आप उन्हें हल्के गुनगुने पानी में 2 चम्मच इसे डालकर दे दीजिए। आप इसका रिजल्ट खुद देख सकेंगे। यकीन मानिए आपकी जो लगातार चल रही खांसी है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको ये दवा मैजिकल दवा जैसी फील होगी कि आपको एकदम से खांसी लंबे समय से चल रही थी और आपने ये दवा पी और आपकी खांसी बिल्कुल गायब। बिल्कुल ये मैजिकल दवा का काम करती है। आप इस दवा को लेकर देखिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको खांसी कब से है। लगातार अगर आपको खांसी आ रही है तो क्या कफ वाली खांसी आ रही है या सूखी खांसी आ रही है। आज के लिए सिर्फ इतना। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा, तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।